मोहब्बत का इजहार करना भी उतना ही ज़रूरी है जितना कि मोहब्बत करना है। अगर आप इजहार नहीं करेंगे तो अपने हाथों अपनी मोहब्बत का कत्ल कर देंगे। ये कहानी भी एक ऐसे ही कत्ल की दास्तान है। नायक एक लड़की से बेपनाह मोहब्बत करता है। एक दिन वह उसके साथ एक है और फिर कभी उसके पास नहीं आती है। हालांकि वह उससे बीच बीच में मुलाकात करती है। मोहब्बत करने और उसका इजहार न करने पर इंसान की क्या हालत होती है, वह आप इस कहानी को पढ़कर जान सकते हैं। मैं आज उस वाक़ये का हाल सुनाता हूँ। तुम शायद ये कहो कि मैं अपने आप को धोखा दे रहा हूँ, लेकिन तुमने कभी इस बात का तो मुशाहिदा किया होगा कि वो शख्स जो जिंदगी से मोहब्बत करता है कभी कभी ऐसी हरकतें भी कर बैठता है जिनसे सर मेहरी और जिंदगी से नफरत टपकती है। इसकी वजह यह है कि उसको जिंदगी ने कुछ ऐसी ईजा पहुंचाई है कि वो जिंदगी की ख्वाहिश को घूंटकर उससे दूर भागने लगता है और अपने गोशाए आफियत में उसकी राहों को भूल जाता है। लेकिन उसकी मोहब्बत कभी मर नहीं सकती और उसकी आग ख्वाबों के खंडरात की तह में अंदर ही सुलगती रहती है। चूंकि ख्वाबों की दुनिया में रहने की वजह से वो जिंदगी से बेबहरा हो जाता है, इसलिए अपनी मंजिल मकसूद के करीब पहुंचकर वो खुशी और गुरूर से इस कदर भर जाता है कि अपनी सब तदबीरों को खुद ही उल्टा कर देता है और इस ख्याल में कि अब तो माहसल मिल गया, वो अपनी महबूबा को बजाय खुश करने की मुतनफ़िर कर देता है। बस यही मेरे साथ भी हुआ। अब अपनी जिंदगी के हालात दोहराने से किया हासिल। ताहम तुम्हें मेरी जिंदगी का वो लाजवाब और सोगवार ज़माना तो याद होगा जब मुझे उससे मोहब्बत थी। मुझे तुम्हारी मोहब्बत भरी तसल्ली और तशफ़ी खूब याद है, लेकिन इसके बावजूद भी मैं अपने किए को न मिटा सका। मैंने मोहब्बत का खून मोहब्बत से कर डाला और हालांकि मैं उस वक्त अपने को कातिल न समझता था, मगर अब मुझे अपने जुर्म का यकीन है। समाज इस कत्ल को जुर्म करार न देगा, क्योंकि समाज तो अखलाकी जुर्म पर सज़ा नहीं देता बल्कि समाजी जुर्म पर, नियत की बिना पर नहीं बल्कि सबूत पर। लेकिन अखलाकी जुर्म ही सबसे खराब है और मैं अपने को मोहब्बत और जिंदगी दोनों की निगाहों में मुजरिम पाता हूँ। मरते दम तक मैं इस मासूम जमीन पर गुनहगारों की तरह अपने हमनवाओं और रफीकों से मुंह छुपाता मारा मारा फिरूंगा। पर अफसोस कि मेरा जुर्म मोहब्बत के खिलाफ था और मुझे मुंह छुपाने को भी जगह नहीं। वो अब मर चुकी है, इसलिए मुझे हिम्मत हुई कि ये दास्तान कह सुनाऊं। ये तो तुम जानते ही हो कि इसकी शुरुआत तक किस तरह हुई। मैं उससे दिलो जान से मोहब्बत करता था। उसकी बदौलत वो खजाना मेरे हाथ लग गया था जिसकी तमन्ना सारे जहान को थी। जहां भी वो जाती, चाहे खरीदारी करने या अपनी सहेलियों से मिलने, वो मुझको साथ ले जाती और मैं एक रफीक कुत्ते की तरह उसके साथ साथ रहता। भाई मैं अपने गोविंदा को भी साथ लाई हूँ, वो दूर ही से चिल्ला कर कहती और मैं खुशी से फूला न समाता। मेरी मोहब्बत रेगिस्तानों से ज्यादा वसी और समंदरों से ज्यादा गहरी थी, लेकिन मुझको ऐसा मालूम होता कि उसकी मोहब्बत मेरी मोहब्बत से मिलकर एक आलम बन गई है जिसमें सितारे भी हैं और दुनियाएं भी। मैं उसी तरह उससे बरसों मोहब्बत करता रहा और बरसों उम्मीद और यास की मौजें मुझे थपेड़े मारती रहीं। जब मैं सोने लेटता तो उसकी सूरत मेरी आंखों के सामने रक्स करती और जब सो जाता तो ख्वाबों में खुशनुमा पहाड़ और दरिया और लालाजार दिखाई देते। सुबह जब आंख खुलती तो एक सुरीला नगमा मेरे कानों में उसके हुस्न की मौसीकी अलापने लगता। मोहब्बत के ख्वाब में वो राहत थी कि मैं दुनिया से परहेज करने लगा। वो अकेली मेरी दुनिया थी और मेरी जन्नत, और लोग तो उस गुलाब को मसल देते थे जो मेरे दिल की गहराई में खिला हुआ था। अपने ख्वाब को सीने से लगाए मैं तन्हा फिरता और सिर्फ परिंदों और नर्म हवा से गुफ्तगू करता, क्योंकि वो मेरे कानों में हजारों मोहब्बत के पैगाम लाला के सुनाते थे। मेरे साथी शफक, चांद और सितारे थे जो आसमान पर इस तरह बिखर जाते जैसे उसके गालों पर सुर्खी। उसकी मौजूदगी मेरी हस्ती में इस तरह समा गई जैसे माँ के पेट में बच्चा अपने वजूद के एहसास से उसको भर देता है। सूरज की गर्मी मेरी मोहब्बत के सामने हेज थी। खुदगर्जी का ख्याल मेरे दिल में कभी ना आया, क्योंकि मोहब्बत एक हसीन तख्युल थी और जिल से एक बदनुमा धब्बा। जो सच पूछो तो मोहब्बत ने मुझको नामर्द कर दिया था। वो भी अपने दिल में क्या कहती होगी। मैंने इस बात को कतई भुला दिया था कि वो औरत है। मैं एक अहमकों की जन्नत में रहता था। इसमें शक नहीं कि वो दिलावेज थी, पर महूम और गैर हकीकी भी। मोहब्बत तो रूह और जिस्म दोनों के एहसासात का संगम है। अगर इनमें से एक चीज भी कमो बेश हो जाएगी तो मोहब्बत या तो नफसानी ख्वाहिशात होकर रह जाती है या एक शायर का नामुमकिन ख्वाब। मगर मैं अभी जवान था और हकीकत से बेबहरा। एक मर्तबा जब मेरे बेहतरीन दोस्त ने मुझको सलाह दी कि उसको प्यार करो तो मैं बेआपे हो गया और चांटा रसीद किया। बरसों तक मैंने उससे बात भी न की। हमारा मिलाप उस वक्त हुआ जब एक रोज मैं रंजो अलम से चूर शराब खाने में बैठा कदहे भर भर कर पी रहा था और आंसुओं की लड़ी आंखों से जारी थी।
अगली वफाओं के ख्याल से उसने आकर मेरे शाने पर हाथ रख दिया और हमारे दिल फिर मिल गए। हालांकि ये बात मुझे सही तौर पर कभी न मालूम हुई, लेकिन मुझे यकीन है कि वो मुझसे मोहब्बत करती थी। उसके दिल में मेरे लिए जगह थी, मगर मैंने खुद ही मोहब्बत का खात्मा मोहब्बत से कर दिया। मार्च की हसीन शाम थी। उसने नई नई साइकिल चलानी सीखी थी और अपनी सहेलियों के साथ घूमने जाती। एक रोज मुझसे कहा कि मेरे साथ चलो। ये कहकर उसने मुझको वो शर्फ बख्शा जिसे मैं भूल नहीं सकता। तमाम दिन एक ख्वाब की सी हालत मुझ पे तारी रही। मैंने साइकिल साफ की, तेल डाला और बार बार जाके देखता कि कहीं हवा तो नहीं निकल गई। मैंने घड़ियां गिन गिन के काटी और फिर भी आध घंटा पहले ही निकल खड़ा हुआ। जब मैं उसके हॉस्टल पहुंचा तो बहुत सवेरा था। वक्त काटने को मैं मीलों मारा फिरा, लेकिन वक्त काटे ही न कटता था। मैं लौट आता और फिर चला जाता। लम्हे सब्र अयूबी की तरह गुजर रहे थे। आखिरकार वो आ ही गई और शर्माई हुई हंसी हंस हंस के साइकिल पर बैठी। शुरू में तो वो खुदी के एहसास से डरती रही, लेकिन जब हम सुनसान सड़क पर पहुंच गए तो उसका डर निकल गया। तुम तो बड़ी अच्छी साइकिल चलाती हो, मैंने कहा। नहीं, अभी तो डर लगता है, मगर आज नहीं गिरूंगी, तुम बचा लोगे। ये कहकर उसने मेरी तरफ देखा। उसकी बड़ी बड़ी खूबसूरत आंखों में नरमी थी, मुझ पर भरोसे और इत्मीनान का यकीन। मैं ये समझा कि मोहब्बत थी। अगर नहीं भी थी तो क्या, मैं जब तक जीऊंगा ये ख्याल मेरे दिल में पोशीदा रोशनी की तरह छिपा रहेगा और कोई भी इसकी चमक को गुल नहीं कर सकता। मैं इस तरह खुशी से फूल गया जैसे मैंने उसके दिल पर काबू पा लिया है और नाज़ा हूँ। इस गुरूर से मैं खुद अपनी निगाह में खुशकिस्मत मालूम होने लगा। थोड़ी देर के बाद वो थक गई। हम पार्क में से गुजर रहे थे और उसने कहा कि आओ बैठ जाएं। सूरज गुरूब हो रहा था और उसके शोक रंग आसमान पर बिखरे हुए थे। साइकिल जमीन पर रख के हम एक विलायती मटर के तख्ते के पास बैठ गए। वो प्यार और नरमी से बातें करती रही और मैं हर लफ्ज को जो उसके मुंह से झड़ता उस और शहद की तरह पीता रहा। मुझे याद नहीं कि उसने क्या क्या बातें की। मुझे ये भी याद नहीं कि मौजू सुखन क्या था, पर अभी तक उसकी गुलाबी साड़ी का रंग मुझे याद है, उसकी उंगलियों की नजाकत और विलायती मटर की मस्ती भरी महक। मेरा दिल उसके कदमों पे था और मेरी रूह इस तरह उसकी तरफ बह रही थी जैसे पानी के चश्मे चट्टानों से निकलकर एक अमीर झील में खो जाते हैं। जब मैं मरूं तो मुझे गुलाबी कपड़ों में दफन करना और बहुत से विलायती मटर के फूल मेरे ऊपर डाल देना, उसने अफसुर्दगी और जज्बे से कहा। मेरा दिल दर्द से सिमटकर एक जिंदान मालूम होने लगा। मेरी आंखों के सामने वो जमाना आ गया जब वो मेरे पास न होगी और मैं अकेला हूँगा। ये ख्याल एक तीर की तरह से मेरे जिगर के पार हो गया। आम के दरख्त में एक कोयल दर्द से यकायक कूकी और उसके साथ ही एक मोर की दर्द अंगेज झनकार सुनाई दी। ऐसी बातें तुम मुंह से न निकालो, न तुम मौत के लिए हो न मौत तुम्हारे लिए। एक गमगीन मुस्कुराहट उसके चेहरा पे फैल गई और मेरा दिल दुनिया के सब गुलाबों और विलायती मटर के फूलों की मोहब्बत से भर आया। फिर अदा से वो कोहनियों के बल लेट गई और मेरी तरफ देखा। मेरी आंखें उन हसीन आंखों की चश्मक से चकाचौंध हो गईं। उस वक्त वो आंखें मोहब्बत के दो समंदरों की तरह की थी, जिनकी सर की वसअत निगाह की जद से बाहर थी और उनकी गहराई आंखों की रोशनी से पोशीदा। उन समंदरों में दो मौजें बैक वक्त बल खाती हुई उठी, एक दूसरे से टकराई और बहती हुई मेरी रूह की गहराइयों में उतर गईं। मैं उस लहर के जज्बे में गर्क हो गया। वो मुझे अपनी रौ में बहा ले गई। खुशी से मेरी जबान पर मुहर लग गई। मेरा जी चाहता था कि कुछ कहूँ, कुछ करूँ, लेकिन खौफ मुझ पर तारी हो गया। मैंने अपने दिल में कहा कि मुझे अपनी मोहब्बत के इजहार करने का कोई हक नहीं। मैं अपनी मोहब्बत से डरता था। उस एक लम्हे में मैंने मौत और जिंदगी दोनों का मजा चख लिया। दोबारा फिर उसने अपना सर पीछे झुकाया और इस कदर झुकी कि सर जमीन से लग गया। उसके काले बाल हरी हरी घास पर बिखर गए और उसकी गुलाबी साड़ी ने सियाह चांद के गिरधाला बना लिया। उसके होंठ कांप रहे थे और उसकी आंखों में बोसे की दावत झलक उठी। मेरा दिल धड़कने लगा। खून पहले तो जोश में आया, फिर यकायक रगों में रुक गया। पर जो कुछ भी मेरी आंखों ने देखा उसका दिल ने इत्तेबार न किया। ये कहा मेरी किस्मत की इसके होंठों को प्यार कर सकता। ये सिर्फ मेरा गुमान है, मैंने कहा। वो तो आसमान को देख रही है। मैं भी पीछे झुका और आसमान को देखने लगा। सूरज गुरूब हो चुका था और आसमान की बढ़ती हुई सियाही में एक पुरानी मस्जिद की दो टूटी हुई मीनारें दिखाई दे रही थी। किस कदर लाजवाब और रंगीन शाम है। मेरे अल्फाज सिर्फ मेरे ही कानों में गूंजे, एक लम्हा लहराए और खामोश फिजा में खो गए। वो जादू जो अभी तक हवा में मौजूद था, डूबते हुए सूरज की तरह पलकों में गायब हो गया और सिर्फ तारीकी ही तारीकी दिखाई देती थी।
मेरे दिल पर एक कालिब ढक गया और खुशी की कैफियत अफसुर्दगी से बदल गई। वो उठ बैठी और दूर मगरिब की बढ़ती हुई तारीकी को घूरने लगी। फिर थकी हुई आवाज से बोली, अब तो देर हो गई, चलना चाहिए। मैंने उसकी साइकिल उठा के दी और उसके बराबर बराबर चलता रहा। हम में से किसी ने बातचीत न की। वो थकी हुई और ख्याल में महव मालूम होती थी, लेकिन मैं अभी तक उसके करीब होने की खुशी में मस्त था और उसकी मोहब्बत पर नाज़ा। मुझको ये ख्याल न आया कि मैं उसकी मोहब्बत को ठुकरा रहा हूँ। मैं जिंदगी को अपनी आगोश में लेने से डरता था, फूलों की तरह गोद में समेटने से। बजाते खुद तो इस लापरवाही में कोई बुरी बात न थी, लेकिन इसका नतीजा मुहलिक साबित हुआ। मैं एक ख्याली दुनिया में रहता था और सिर्फ ही शक की मोहब्बत में गिरफ्तार। वो जुलाई के आम की तरह पुख्ता थी, मोहब्बत के लिए तैयार। इसमें शक नहीं कि मुझे उससे मोहब्बत थी और मोहब्बत की वजह से मैंने उसे प्यार करने से परहेज किया और उसकी तरफ नफसानियत से निगाह न उठाई। वो एक फरिश्ता थी और इन दुनियावी चीजों से बालातर, इसीलिए दरअसल मेरी मोहब्बत ही ने मोहब्बत का खात्मा कर दिया। लेकिन इस वाक़ये के बाद भी हमारे ताल्लुकात कायम रहे, हालांकि वो उस कोफ्त और तकलीफ के एहसास को हरगिज न भूली होगी जो इसके बाइस पैदा हुई। मैं उससे अब भी उसी तरह मोहब्बत करता रहा और मोहब्बत के रिंजों ही ने मुझको इंसान भी बना दिया और ज़मत का एहसास भी पैदा किया। और जब तक कि मैं दर्द व अलम सहने के काबिल रहा, उस वक्त तक इंसानियत का जज्बा भी मेरे अंदर बाकी रहा। बात में जब मैंने जिंदगी की ख्वाहिश को घोंट डाला, जब मैं हकीकत से घबरा कर धोखे की उस दुनिया में रहने लगा जो सिर्फ मेरी जात से वाबस्ता थी, तो मैं माजूर भी हो गया और हुस्न के एहसास को भी भूल गया। रात को जब मैं सोने लेटा तो यकायक ख्याल आया कि वो नाराज हो गई है। न तो जुदा होते वक्त उसने अफसुर्दगी का इजहार किया था और न पलटकर मेरी तरफ देखा ही था। जैसे जैसे मैं शाम के वाकया तक का ख्याल करता, वैसे वैसे गम मुझे अपने पंजों में जकड़ता जाता था। बार बार मैं कहता, हाय मैंने क्या किया, और दिल ही दिल में उससे 1000 बार मुआफी मांगता और अपना सर उसके कदमों पर रख के अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाता। मेरी मोहब्बत गैर फानी थी और उसमें कोई कमी न हुई। हालांकि मैं जब आखिरी बार उसकी मौत से जरा पहले मिला तो वो बदल चुकी थी और मेरे जज्बात में तुगयानी न आई, लेकिन मेरे दिल की गहराई में शक की आग इस तरह सुलग रही थी जैसे सूरज की रोशनी। मैं उससे अपनी मोहब्बत में ही शक करता था जो अब तक फना नहीं हुई। अगले रोज उससे एक पार्टी में मुलाकात हुई। मेरा चेहरा जर्द था, मेरा दिल धड़क रहा था कि देखिए अब क्या होता है। वो बैठी एक तकिए से खेल रही थी, मगर उसने मेरी तरफ निगाह उठा के भी न देखा। मैं बैठ गया, लेकिन जी यही चाहता था कि तन्हाई में उससे अपने कसूर की मुआफी मांगूं। सब हंस बोल रहे थे और वो भी खुश थी, मगर मेरे होठों पर खामोशी की मुहर लग गई थी, क्योंकि उस वक्त मैं एक जिंदा इंसान न था। एक शख्स ने पूछा, खैरियत तो है, खामोश क्यों हो? कोई खास बात नहीं। और ये कहकर मैं फिर यास के समंदर में डूब गया। फिर सब गाने बजाने लगे। लीला ने मुझसे भी कहा कि गाओ, लेकिन उस वक्त मेरे दिल में उस बला का गम था कि मैं हरगिज न गा सकता था। ऐसा मालूम होता था कि सारी एशिया के पहाड़ मेरे अंदर समा गए हैं। जब लीला ने इसरार किया तो वो भी प्यार से बोली, आखिर गा क्यों नहीं देते? मैं नहीं गाऊंगा। मैंने कुछ इस तरह चिल्ला कर कहा कि यकायक सारे मजमे में खामोशी छा गई। मैं कहना तो कुछ और ही चाहता था, लेकिन न जाने मेरे मुंह से ये जुमला कैसे निकल गया। मेरा दिल उसकी मोहब्बत से लबरेज था और मैं उसको किसी तरह भी ना खुश न कर सकता था। मगर उस वक्त कुछ ऐसा मालूम हुआ कि मेरी आवाज खो गई है। मेरा दिल तो कुछ कह रहा था और जबान कुछ और। इसके बावजूद भी मुझको यकीन था कि वो हरगिज बुरा न मानेगी। मुझको यकीन था कि वो और मैं एक हैं और वो मेरे जज्बात और एहसास को महसूस कर लेती है।